अस्सलाम वालेकुम। शाम का टाइम है और यहाँ मैं और सबा तैयारी कर रहे हैं मार्केट जाने के लिए। तो यहाँ पे सबा तैयार हो रही थी, तो यहाँ पे सोहेल उसको सता रहा था, चिढ़ा रहा था और वो गुस्सा कर रही थी इसके ऊपर। और यहाँ सबा अपना वीडियो बना रही और यहाँ मैं आ गई किचन के पास। तो आप लोग को बता रही कि यहाँ हमारा नाश्ता पानी सब कुछ हो चुका है। मुझे बर्तन धोना था, लेकिन मुझे जाना था मार्केट। तो मैं सोची पहले मैं मार्केट जाके आ जाती, नहीं तो मुझे लेट हो जाएगा, उसके बाद मैं बर्तन धो लूँगी। और यहाँ पे सैफ कर रहा है वॉक और यहाँ सबा बैठी तैयार होकर। अब मैं सबसे पहले देख लेती हूँ कि मुझे क्या क्या लाना है। तो मेरी एक आदत है, मैं जब भी बाज़ार जाती हूँ सब कुछ मैं चेक कर लेती हूँ कि मुझे क्या क्या लाना है। तो यहाँ पे मैं सब कुछ था, लेकिन वो सेब नहीं था, तो मुझे सेब लाना